हेलो दोस्तों, तो आज हम आए हैं नेहरू प्लेस। यार लैपटॉप थोड़ा सही करवाना था मेरे को, और दुकानें यहाँ पे खुली नहीं है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, संडे का दिन है। देखते हैं आगे क्या होता है। भाई यहाँ मोबाइल के कवर भी मिलते हैं। भैया दिखाना यार M51 का कवर। M51 हाँ जी, ये भैया दिखाएंगे भाई मोबाइल का कवर। चलो भाई M51 भाई बहुत सारे कवर हैं यहाँ पर। ये भाई ट्रांसपेरेंट वाला कवर सही लग रहा है यार। कम नहीं करोगे भैया? 100 रुपये एकदम। एकदम 100 रुपये। सिलिकॉन वाला कम हो जाएगा। है सिलिकॉन वाला कम हो जाएगा, 80 रुपये का लगता है। ये नहीं होगा भाई। मार्केट देख रहे हो, भरी पड़ी है मार्केट। पूरी नेहरू प्लेस की मार्केट ये भरी पड़ी है। कपड़े भी ले सकते हो भाई आप लोग यहाँ पे। स्क्रीन गार्ड वगैरह सब मिलते भाई इधर। भाई ये कितने की है? कल्लू भाई है क्या? कल्लू भाई कितने की है ये? 450 की है। इसमें लाइट भी है? लाइट ही दिखाओ। भाई सब कुछ मिलता है यहाँ, लाइट वाइट सब। ये लाइट आ गई इसके अंदर लगाने के लिए। ट्राइपॉड है बड़े वाला। लाइट लग जाएगी इसमें? 350 450 कितने हो गए? 800 रुपये हो गए। तो चलो 1 मिनट देखते पहले बार्गेनिंग करके। भाई कपड़े भी खरीद सकते हो यहाँ पे। फुल कपड़ों की लैम्बोर्गिनी की जैकेट मिल रही है इधर। और स्क्रीन गार्ड की तो भाई खदान है, खदान स्क्रीन गार्ड की। तो जूते कंप्यूटर मार्केट में जूते ही मिल रहे हैं भाई। और पूरी ये मार्केट है, आप लोग एक बार दिखा देता हूँ भाई। आज हम आए हैं नेहरू प्लेस में, बेस्ट लैपटॉप सॉल्यूशन। और यहाँ पे हम लैपटॉप रिपेयर कराएंगे। और काफ़ी यहाँ पे लैपटॉप और कंप्यूटर भी असेंबल आप करा सकते हैं। तो भैया है, क्या नाम है भैया आपका? मेरा नाम सूरज सिंह। तो भैया ये हमारा लैपटॉप रिपेयर कर रहे हैं। आपके शॉप का नाम क्या है? मेरे शॉप का नाम बेस्ट लैपटॉप सोल्यूशन। बेस्ट लैपटॉप सोल्यूशन। भैया एड्रेस बता दो। एड्रेस 103B सिद्धार्थ बिल्डिंग 96 नेहरू प्लेस। ओके, तो आप इसमें अभी ओके, तो अभी फिलहाल इसमें आप क्या चेंज करने वाले हैं? इसमें रैम अपग्रेड करने वाला हूँ, 16 GB रैम अपग्रेड। ओके। और इसका बॉडी चेंज कर रहा है, इसका बेस। हाँ, बेस इसका टूट रहा है, यहाँ से बेस टूट गया है, टूटा हुआ है, तो ये चेंज हो रहा है। और बाकी जो इसके अंदर है, क्या बोलते हैं, जो सॉफ्टवेयर वगैरह वो सब तो सॉफ्टवेयर जैसा है वैसे ही आपका रहेगा। ओके, जो था वही जी। और स्पीड आपकी काफ़ी फास्ट हो जाएगी, क्योंकि 16 GB रैम अपग्रेड हो रही है। बिल्कुल। क्योंकि इनकी दुकान पे आना, क्योंकि भैया मैंने कई जगह ट्राई किया है रेट, और जो रेट जो मुझे बेस्ट मिला है इन्हीं की शॉप पे ही मिला है, बेस्ट लैपटॉप सोल्यूशन पे। तो भैया रिपेयर कर रहे हैं जब तक। मैं चेंज कर रहा हूँ इसको। ओके। और इसमें रैम अपग्रेड हो रही है। रैम अपग्रेड हो रही है। एंड हमारे पास लैपटॉप होते हैं, हाँ, इंपोर्ट लैपटॉप होते हैं, ब्रांड न्यू लैपटॉप होते हैं, ओके, अनयूज्ड लैपटॉप होते हैं, मिनिमम प्राइसेस में होते हैं। ओके। आप आके विजिट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 9818769320। आके आप विजिट कर सकते हैं। मिनिमम से मिनिमम प्राइस मिलेगा आपको यहाँ पे। बाकी मैं उसमें डाल दूंगा अपने चैनल में ही आपकी दुकान का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह। सारा काम ट्रांसपेरेंट होता है, सामने होता है। बिल्कुल मेरी आंखों के सामने हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो भैया ने भाई सारा सामान अलग कर दिया है, देख लो आंखों के आगे। सारा निकाल दिया है, सारा अंजर पंजर जो भी है इसके, भैया ने सब निकाल दिए। और आंखों के आगे एकदम ट्रांसपेरेंट है कि भाई कुछ ये नहीं कि आप थोड़ी देर बाद आ जाओ, कुछ सामान चेंज हो जाए, पार्ट चेंज हो जाए, नहीं। ये बेस था इसका, जो है बेस चेंज होना है। नेहरू प्लेस में हो रखा है, बहुत है। जी। हमारे यहाँ पे सारा ट्रांसपेरेंट है, सारा कंप्लीट ट्रांसपेरेंटली। आप आओ, अपने सामने करवाओ, अंदर देने की जरूरत ही नहीं कुछ भी। शॉप मेरी बहुत बड़ी है, अंदर सारे इंपोर्ट्स लैपटॉप है, सारे इंपोर्ट्स लैपटॉप का टोटल पार्ट्स कंप्लीट। बैटरी, डेस्कटॉप भी असेंबल्ड होते हैं, डेस्कटॉप गेमिंग डेस्कटॉप असेंबल्ड होते हैं। कैबिनेट दिखा दो, ये कैबिनेट है, देखिए असेंबल्ड होते हैं डेस्कटॉप कंप्लीटली।
ग्राफिक कार्ड, जो भी चाहिए आपको कुछ भी चाहिए हो भैया यहाँ पे सब मिलेगा। हाई एंड गेमिंग पीसी भी मिलेंगे यहाँ पे आपको, मैक रिपेयर, लैपटॉप रिपेयर, सब कुछ है इधर और एकदम ट्रांसपेरेंट है। ये आ गया हमारा बेस, निकालो भैया। देखिए नया बेस आया हुआ है, ये देखिए, ये लेनोवो का है। बिल्कुल बिल्कुल एक ही क्वालिटी आती है इसमें, हम डुप्लीकेट या ओरिजिनल नहीं बोलते हैं क्योंकि जी जी बेस्ट बेस्ट क्वालिटी दी है आपको मैंने। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल इसमें मैं आपको बोल दूं 100% ओरिजिनल होता है, ऐसा नहीं होता नहीं है। होता है। जो आता है मैं सर को बोलते हैं एक ही आता है, तो मिनिमम प्राइस है और बहुत ही जो आता है क्वालिटी बेस्ट मंगाइए, क्वालिटी बेस्ट क्वालिटी, ब्रांड न्यू है, बिल्कुल क्वालिटी बेस्ट है। ये इसमें मैं अभी लगाऊंगा आपको दिखाऊंगा। तो भैया अब इसको फिट कर रहे हैं, असेंबल कर रहे हैं दोबारा से। ये देखो कितनी मिट्टी निकल रही है फैन में से। भैया एकदम क्लीन करके बढ़िया से फास्ट स्पीड कर देंगे। पूरा असेंबल होते हुए आप लाइव देख सकते हैं। अरे भाई लैपटॉप बैटरी चार्जर यहाँ मिल जाएगा भाई। तो भाई गूगल पे मेरी व्यूज डाल दो ना, क्या होगा? देखिए तो रात को दिया आप ही को देखने के लिए। ये क्या अच्छा इसका ये पेन ड्राइव वगैरह का, ये यूएसबी कार्ड है, जो पेन ड्राइव लगाते हैं। ये स्पीकर हो गया आपके, ये स्पीकर हो गए। अब क्या मदरबोर्ड लगाएंगे भैया? हाँ, इसके बाद मदरबोर्ड, इसके बाद ये कनेक्टर वगैरह लगते हैं। ये वाला हार्ड डिस्क का होता है, इसमें हार्ड डिस्क कनेक्ट होती है। ओके, तो मैं एक दुकान पे और गया था तो उसने मेरे को ये एसएसडी का ऑप्शन दिया। जी जी, फिर काफ़ी चाय घुमाया फिराया, लेकिन भैया के पास आया, भैया ने बोला कितने 16 GB की ना रैम इनफ है। तो 16 GB की इसमें रैम डलेगी। पहले इसमें थी 4 थी ना, इसमें 4 GB थी इंटरनल और 4 GB एक्सटर्नल, दो रैम थी इसमें। अब इसमें 16 ये लगी हुई है 4 GB की आपकी, ये हट जाएगी, इसमें 16 GB लग जाएगी आपकी। ओके, ये हटा रहा हूँ, इसमें इंटरनली 4 GB है ऑलरेडी। ओके, तो ये है इसकी जगह हम 16 लगाएंगे 4 की जगह। ये आप लोग देख सकते हैं। मिल जाएगी, पड़ेगा आपको 1300 की, उसकी वारंटी होगी 1 साल तक की। और कंपैटिबल लगवाओगे, कंपैटिबल तो वारंटी मिलेगा, 3 महीना वारंटी आती है उसमें। वो लोगे तो 600 रुपये की, दो वैरायटी। ओरिजिनल चीज डाल रहे हैं भाई, ये देख लो। और असेंबल होते भी आप लाइव देख सकते हैं। इसमें कोई वो धोखाधड़ी वाला काम ही नहीं है यहाँ पे। और नहीं तो नेहरू प्लेस में तो इतनी ज़्यादा धोखाधड़ी होती है भैया, बिल्कुल बिल्कुल, पूछो ही मत। दोनों बढ़िया है, बोलेंगे कुछ और डालेंगे कुछ और। ट्रांसपेरेंट कराओ, आपके साथ गलत नहीं हो सकता। ट्रांसपेरेंट यहाँ पे लोग करते नहीं है, कोई नहीं करता भैया, मैंने देखा ही नहीं है। सैटरडे संडे आपको बोलेंगे आधे घंटे बाद आ जाओ, 1 घंटे बाद आ जाओ, जी जी, है ना। 5 मिनट समय देना ही देना पड़ेगा, चाहे कहीं भी जाओ। ये देखो, ये ट्रांसपेरेंट है एकदम, मसला सारा सा टाइम का ही है, खराब नहीं ये भी ट्रांसपेरेंट की वजह से यहाँ पे आए खराब हैं। होने के लिए तो नया लैपटॉप इनका ही परचेज बोलवाई करते हो, वो दो। भी खराब होगा। इनका ही बोलवा दो ट्रांसपेरेंट। एक ये भैया भी मिले हमारे, गूगल पे है। क्या नाम है भैया आपका? मिनहाज जी। तो मिनहाज जी, आप कैसे इनकी दुकान को सर्च किया आपने? मैं आया तो किसी और से मिलने के लिए था, ओके बट अनफॉर्चुनेटली वो बंद था। तो फिर मैंने गूगल पे सर्च वगैरह किया, रेटिंग्स काफ़ी अच्छी लगी थी। ओके ओके अकॉर्डिंगली फिर आगे बात किया तो मैं सेटिस्फाइड था कि ठीक है चलो एटलीस्ट ट्रस्टेड सर्विस मिलेगा। ओके। तो उसके हिसाब से फिर मैं इधर आया। और आप बता रहे थे गूगल पे हैं आप? मैं लोकल गाइड गूगल पे। ओके, लोकल गाइड है, तो आपको पता है इनकी रेटिंग कैसी है? अच्छी रेटिंग है। और आपका कैसा लैपटॉप इन्होंने किस तरह ट्रांसपेरेंट काम किया है? SSD लगवाना था और रैम लगवानी थी। ओके, ठीक है, अच्छा ट्रांसपेरेंट है, काफ़ी अच्छा है। हाँ, मैं फिलहाल सेटिस्फाइड हूँ। ओके, अच्छा एक्सपीरियंस है यहाँ पर। चलिए, थैंक यू। वेलकम। तो ये भैया हमारा काम हो रहा है अभी भी, ये देखो स्क्रीन लगाई जा रही है। एक ये इसका ना ये टेढ़ा हो गया था ना थोड़ा, या ठीक था? नहीं, वो ऐसे होता है सर, ऐसे ही होता है। अच्छा, वो मैं सेट कर दूँगा। हाँ भैया सेट कर देंगे यार। किसी के पास जाओगे फोन नहीं बजेगा। आपको लेना कौन सा है? कौन सा वाला? यही चाहिए आपको?
यार, तुम्हारे वीडियो में कह सकते हो कुछ नहीं किया कम है ना। 1200 में दे दूंगा बॉक्स में, 500 लगा दूंगा गारंटी ये वाली। क्या टूटा हुआ है और इसके ये टच पैड है, ओके बेस चेंज कर दिया इसका, नीचे का बेस कवर ओके ये भी टूटा हुआ है, थोड़ा सा रिपेयर कर रहे हैं भैया। इसे ठीक करके दूंगा, मतलब तो ऐसे लगा देंगे। और एक है ना भैया इसमें ना थोड़ा ये एन के बटन है ना, थोड़ी मट्टी आ गई लग रहा है इसमें, वो कभी कभी ना मिस कर जाता है ये। वो ठीक देख लूंगा, हाँ अभी ये ठीक करना पड़ेगा, उसके बाद लगाता हूँ मैं। देखो वरना ये लोग रिपेयर ऐसे लगा देते हैं, फिर बाद में फिर प्रॉब्लम करते हैं, फिर टूटता है। बिल्कुल इसलिए पहले मैं प्रॉब्लम पूरा फाइनली सॉर्ट आउट करूंगा, उसके बाद लगाऊंगा इसको। ओके भैया, इसमें 10 से 15 मिनट का टाइम और लगेगा, वो कर दे रहा हूँ, ठीक है सर। चलो कर दो भैया। तो ये भैया ने कर दिया रिपेयर। कहाँ से रिपेयर किया भैया? ये रिपेयर हुआ है, ये ओके टूट गया था तो ये बन के आ चुका है, ओके अब ये लगाएंगे फिर आपको इशू नहीं आएगा। ओके भैया। हाँ ये बैटरी का कनेक्शन होता है, ओके कम्प्लीटली हो चुका है अंदर से, इसका आप लगाते हैं ये। ओ भैया हो गया फिट लैपटॉप। अरे वो गा भी नहीं भाई, तुम लाओ ये स्क्रू लग गए नीचे के। भरोसा है। इधर हार्ड ड्राइव आएगी, ये पड़ी हार्ड ड्राइव। हाँ भैया हार्ड ड्राइव होती है, तोशिबा की है, इसमें 1 TB की है ना ये? 1 टेराबाइट, 1 TB। 1 TB की इसमें हार्ड ड्राइव है और 16 GB की हमने डाल दी इसमें रैम। डालेंगे अभी। हाँ अभी डालेंगे, सॉरी। ये लग गया भाई CD प्लेयर, इसका हार्ड ड्राइव लग गई। भैया पूरे पेज कस रहे हैं इसमें, अच्छे से रिपेयर कर दिया। क्या भाई ढक्कन कल आपको रेट मिल जाएगा। हार्ड ड्राइव का रैम 3 ईयर वारंटी आती है, सैमसंग आनेक्स की वारंटी बिल के साथ है, 3 साल वारंटी, ब्रांड न्यू रैम है, बिल्कुल ब्रांड न्यू, अनटच, बिल्कुल ब्रांड न्यू, एकदम ब्रांड न्यू है। ऐसा नहीं है कि कोई पुरानी लगा रहे हो। ब्रांड न्यू हाइनेक्स की रैम है, सैमसंग हाइनेक्स एक ही होता है। ओके चिप पे देखो हाइनेक्स लिखा हुआ है, 3 ईयर वारंटी आती है। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये गई भाई इसके अंदर, ये देखो ये पुरानी वाली है और ये नई वाली है, कितनी छोटी है और कितनी बड़ी है IC है इसके अंदर। ये डब्बा भाई इसका ये है भाई, प्रीमियम मेमोरी लाइफ वारंटी हाइनेक्स। ये हो गया हमारा लैपटॉप स्टार्ट। अभी देखते हैं इसकी स्पीड वगैरह क्या होती है, फिर आपको दिखाते हैं आगे। वो हो चुका है हमारा ऑन और ये देखो स्पीड इसकी बढ़ चुकी है भाई साहब। पहले 4 GB की रैम थी और अब इसमें आ गई 16। तो ये देखो 3 GB की जिसमें फाइल ट्रांसफर हो रही है। टोटल हो चुकी है, टोटल देखो आप, टोटल ये 20 GB हो गई, 20 GB हो गई है। 20 GB अपग्रेड होने के बाद i3 6th जनरेशन है, जरूरत ही नहीं कुछ भी करने की। जरूरत ही नहीं, i3 6th जनरेशन अब प्रॉब्लम आपको बिल्कुल नहीं हो सकती किसी चीज़ की। ओके भैया, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी, काफ़ी फास्ट हो चुका है और अभी टाइम लगेगा, 2-3 बार रीस्टार्ट होगा, ऑटोमेटिक और फास्ट हो जाएगा। फास्ट हो जाएगा। नहीं वाकई में फास्ट हो गया, वरना ये जो 3 GB की जो फाइल मेरे को डाउन मतलब कॉपी पेस्ट करने में ही कम से कम 10-15 मिनट लगते थे पहले, और अब ये मुश्किल से 2 से 3 मिनट में काम पूरा हो रहा है। 2 ही मिनट लगेंगे, कंप्लीट हो जाएगा आपको। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। 7 बहुत तेज चल रहा है यार, ये पहले से बहुत ज्यादा तेज है। देखो भाई मस्त काम किया है भैया ने, और विजिट करो एक बार आप। हाँ जितने भी मिनिमम प्राइसेस होता है हमारा, और काम सारा ट्रांसपेरेंट होता है, मिनिमम से मिनिमम आपको ट्रांसपेरेंट सारा काम। बिल्कुल बिल्कुल। देखो भीड़ देखो भैया की दुकान पे, ये देखो ऐसा भीड़ देखो, और सारे यहाँ पे ग्राफिक कार्ड, मदरबोर्ड, कुछ भी चाहिए, GPU सब मिलेगा आपको यहाँ पे, सारा हो गया। और बड़ी दुकान है। पीछे से भी भैया उधर गेट है क्या? उधर लेके चलेंगे। ओके चलो पूरी दुकान दिखाएंगे भैया की अभी। ये देखो हो भी गया, ओ भाई ट्रांसफर भी हो गया। यहाँ पे PC और बिल्ड करा रहे हैं यहाँ। ये मेरे संग दूसरी दुकान पे भी थे ना वो, मैं भी था उस दुकान पे, और रेट मेरे को बिल्कुल रीजनेबल नहीं लगा। और भैया देखो मैं भी इस दुकान पे हूँ, ये भैया भी इस दुकान पे अपना PC बिल्ड करा रहे हैं। देखो ये भैया कर रहे हैं। क्या नाम है भैया आपका? मेरा नाम छोटन सिंह है भैया। छुट्टन सिंह, क्या प्यारा नाम है छुट्टन सिंह जी आपका। ये देखो भाई एकदम आंखों के आगे PC बिल्ड हो रहा है।
एक अपना ये एन का बटन भी मिस कर रहा था और अब भैया ने इसको भी मस्त कर दिया। देखो क्या टक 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 फटाफट चल रहा है भाई। बहुत अच्छा लगा मेरे को यहाँ पे यार लैपटॉप रिपेयर करा के भैया से। तो प्लीज आप लोग भी विजिट करें। दुकान के अंदर आ गए हमारे। ये तो देखो वहाँ से वो है दुकान और वो यहाँ से आए और ये पूरी दुकान बड़ी हो गई है। तो एक्चुअल में हमें एक चीज और पता नहीं थी, तो भैया इस दुकान के ऑनर भी यही है। और ये सारी देखो लैपटॉप लगे हुए हैं, आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देख सकते हैं, आपको लैपटॉप दिखाते हैं। हमारा सारे इंपोर्ट लैपटॉप है। ये देखो ब्रांड न्यू लैपटॉप, अनटच अनयूज्ड लैपटॉप। इंपोर्ट लैपटॉप है, अनटच अनयूज्ड। आप देख सकते हैं ये लैपटॉप जैसे है i5 7th जनरेशन लैपटॉप है। i5 7th जनरेशन है। i5 7 जनरेशन का लैपटॉप है। फुल एचडी स्क्रीन है। ओके। बैकलाइट कीबोर्ड है। अच्छा जी। एक भी स्क्रैचेस है स्क्रैचेस नहीं है, ब्रांड न्यू लग रहा है यार ये तो। एक भी स्क्रैचेस नहीं है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, इसके अंदर i5 8th जनरेशन 16GB रैम 16GB रैम जो मैंने अभी लगवाई है जी, और 256GB SSD के साथ है। और इसका प्राइस बहुत ही कम है, मिनिमम से। कितना है भैया इसका प्राइस? सिर्फ ओनली 17,000 रुपये, 17,000 ओनली। बस ब्रांड न्यू लैपटॉप, अनटच अनयूज्ड लैपटॉप है। आप देख सकते हैं। भाई साहब एकदम चमक रहा है। देखो लैपटॉप देखो यार। और मेरे पास ये देखो भाई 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 ये देखो। और निकाला भैया ने एक और प्रोडक्ट। ये एप्पल है क्या? HP है भाई, ये छोटा सा है। HP का लैपटॉप है भाई साहब। ये 360 मॉडल है। ओ भाई टैब बना के चला सकते हैं इसका। ओ भाई साहब 360 मॉडल है। और i5 8th जनरेशन है। i5 8th जनरेशन। ओके। इसका मार्केट प्राइस तो बहुत ही ज्यादा है। हाँ। हमने मिनिमम प्राइस रखा हुआ है। ओके। i5 8th जनरेशन है। इसके अंदर 8GB रैम है, 256GB SSD है। बिल्कुल यार एकदम साफ कंडीशन में है। टच स्क्रीन है क्या? टच स्क्रीन है। ओए टच स्क्रीन है भाई। ये टच स्क्रीन लैपटॉप है भाई। टच स्क्रीन भी ले लो भाई यहाँ पे भैया का, साफ सुथरे एकदम सेट एकदम। और ये देखो HP बिल्कुल HP का है। वही ब्रांड न्यू लैपटॉप है। ब्रांड न्यू लैपटॉप है। टच अनयूज्ड लैपटॉप है। ओके भैया विजिट कर सकते हैं। बहुत मिनिमम प्राइस है इसका, सिर्फ ऑल 28,000 सिर्फ मार्केट प्राइस। और वैसे अगर ये नया कितने का होगा? नया 85 प्लस। 85 प्लस यस भाई। लैपटॉप न्यू है, इंपोर्ट लैपटॉप है, अनयूज्ड लैपटॉप है। अनयूज्ड मिनिमम प्राइस है इसका, मतलब ये किसी ने यूज ही नहीं किया है? नहीं, नो, इंपोर्ट हुआ है। इंपोर्ट लैपटॉप है। और इसका मिनिमम प्राइस सिर्फ 28। अगर मार्केट में आप यही लैपटॉप सर्च करते हैं जी, तो 35 से कम आपको मिल ही नहीं सकता है। पूरी मार्केट ट्राई कर सकते हैं आप। हमने इसका मिनिमम से मिनिमम प्राइस रखा हुआ है। बहुत बढ़िया। बहुत ही ज्यादा लैपटॉप प्रोडक्ट इतने हैं, आप जैसा भाई देखो यहाँ पे लोग किताबें रखते हैं ना जैसे अलमारी में, भैया ने लैपटॉप रखे हुए हैं। और मैं आपको भाई एप्पल के भी हैं। सारी दुकान भर रखी है भैया ने लैपटॉप से। और PC वगैरह भी बनाते हैं। जो सामान आपको चाहिए वो सब सामान मिलेगा यहाँ पे। भाई एक तो संडे को आया हूँ, अच्छा हुआ कि संडे को आया हूँ। कई दुकान बंद थी, वो जो जैनवन दुकान थी वो मेरे को जैनवन ही मिली है। ये एप्पल का ले लो भाई। लैपटॉप होते हैं हमारे पास, मिनिमम से मिनिमम प्राइसेस होते हैं। ये देखो भाई अंदर से देखो एकदम साफ सुथरा, एकदम ब्रांड न्यू लैपटॉप। हाँ भैया बिल्कुल। इसका मैंने मिनिमम प्राइस रखा, आपको आओगे 15,000 से स्टार्टिंग प्राइस है। और जो लेटेस्ट जनरेशन सारे। ओके। और आपको 35 तक का बजट है, 35 का इतना बेस्ट दे देंगे जो आपको मार्केट में मिनिमम से मिनिमम प्राइस। इसका 35 है? इसका नहीं, इसका नहीं, ओनली 24,000 ओनली विद ओरिजिनल चार्जर के साथ। यस भैया तो एप्पल का भी आप ये लैपटॉप ले सकते हो खाली 24,000। ओनली 24,000 भाई। और एक्चुअल प्राइस कितना मार्केट में इसका भैया? प्राइस आप सर्च करेंगे तो 32 35 के अराउंड मिलेगा आपको, यही सेम। 1 लाख नहीं। और न्यू लैपटॉप, हाँ नया 90,000 रुपये, 90,000 85 से मिनिमम 85 मिनिमम 85 है। यस। चलो आप एक बार आके आप विजिट करो। मेरा नंबर है 9818769320 और नियर सोना स्ट्रीट के बाद आकर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बेस्ट लैपटॉप सोल्यूशन नियर प्लेस। तो ठीक है भैया, मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा भैया का एड्रेस और मोबाइल नंबर। ओके भैया की एक और दुकान है? यस, और भी दुकान है हमारी यहाँ पे, आगे कांटेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल मेरा नंबर है, कांटेक्ट करो। आप नियर बाइस आ सकते हैं, हम खुद ही आपको बुला लेंगे। तो भाई एकदम ट्रांसपेरेंट काम हुआ है इस दुकान में भाई। एकदम आंखों के सामने भैया ने लैपटॉप रिपेयर किया। और ये ऑनर ही है। मैं तो सोच रहा था भैया काम करने वाले होंगे यहाँ पे, तो ये ऑनर है इस दुकान के। और ऑनर ही देखो खुद रिपेयर कर रहा है, तो समझ सकते हो ना कि क्या क्वालिटी दे रहा हो। एकदम ट्रांसपेरेंट है, कोई इसमें चोरी छुपे वाला काम नहीं है। ओके दोस्तों,
तो फ्रेंड जितने भी हैं भाई सब आना भैया की दुकान पे विजिट करना। बिल्कुल आपका वेलकम है, मोस्ट वेलकम। मोस्ट वेलकम। और डिस्काउंट भी दे देंगे भैया। बिल्कुल फुल डिस्काउंट, बिल्कुल बिल्कुल। अगर फुल हम डिस्काउंट, आप हमारे फुल सेटिस्फाइड कंप्लीटली। हाँ। एनी इशू, मेरा कांटेक्ट नंबर है, आप कोई प्रॉब्लम होगी आपको पूरा सॉल्यूशन मिलेगा। प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। तो भाई लैपटॉप भी सही हो गया और खाना पीना भी हो गया, और पीछे भटूरा देख रहे हो कितना बड़ा है ना। तो चलते हैं घर की तरफ और जाके परफॉर्मेंस देखते हैं, फिर आपको बताते हैं। तो दोस्तों लैपटॉप तो एकदम मस्त चल रहा है, फाड़ चल रहा है भाई, एकदम स्पीड भी एकदम जेन्युइन हो गई है इसकी। तो दोस्तों कैसा लगा ये व्लॉग प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। तब तक के लिए हर हर महादेव, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।